Hello student, in this session I will discuss you about topic structure of tooth. Right? In this, first of all you should know the structure of tooth is divided into, can be divided into two parts. First is exterior structure, another one is interior structure. Now, first take a look on exterior structure. Now, first structure is exterior structure. This part, structure is divided into three main parts. One is crown, second is neck, third one is root. Now, we will take a short lines on it. What is crown? Crown is a visible part of the tooth. Hamare jo daant ka jo visible part hota hai, that is known as crown. Crown is a visible part of the tooth. And now, jo about the gums. Gums ke upar jo visible part hota hai teeth ka, that is known as crown. Now, the next point is neck. What is neck? Neck is the part between crown or root ke beech ka jo hissa hai, that is known as neck. Neck kya hai? It is a part between crown and root. A root is the part of the tooth under the gums. Root jo hai, wo gums ke andar hota, which we can't visible. Ye humare gums ke andar hota hai, jo humare inside the bone and teeth, जो हमारे टूथ को फिक्स रखता है उसकी जगह जगह पर. सो वी कैन से दैट की रूट इज द इम्पोर्टेंट पार्ट बिकॉज इट फिक्स द टूथ इन साइड द गम एंड इट प्लेस इट होल्ड टाइटली कि वो अपनी पोजिशन से मूव ना करे. सो इज इट क्लियर की वॉट इज इट क्लियर ना एक्सटीरियर स्ट्रक्चर ऑफ द टीथ आर थ्री टाइप्स क्राउन नेक रूट. क्राउन क्या है? क्राउन इज अ विजिबल पार्ट and it is above the gum, हमारी gums के ऊपर होता है. neck क्या है? neck is a part between crown and root. and root क्या है? root is the part which is inside the gum and it fix the tooth in it place. now move on to the interior structure of the tooth. now what is interior structure? interior structures में आपके आते हैं three types, enamel, dentine and pulp. enamel क्या है? what is enamel? एनेमल इज द व्हाइटेस्ट एंड हार्डेस्ट पार्ट ऑफ द टूथ. हमारी जो दांत व्हाइट कलर के दांत है, दैट इज अ व्हाइट एंड हार्डेस्ट पार्ट होता है. इट प्रोटेक्ट द टूथ फ्रॉम वेयर एंड टीयर कॉज बाय च्यूइंग एंड कवर द क्राउन. ये हमारे क्राउन को कवर कर रखता है बिलो द एनेमल. अब इस एनेमल के नीचे क्या है? डेंटाइन है. क्या है? डेंटाइन. दिस इज अ डेंटाइन. डेंटाइन क्या है? डेंटाइन इज अ येलो and bone like but not so hard. ये काफी hard नहीं होता. it support the enamel and absorb the pressure of eating. ये enamel को support करता है और जो हम खाना खाते हैं जो pressure हमारा use होता है when we bite the food, ये pressure को ये help करता है to take that pressure. so it absorb the pressure of eating. so dentine का क्या function है? it absorb the pressure of eating and it is not so hard. it सपोर्ट, ये एनिमल को सपोर्ट करता है. नाउ कम टू द थर्ड पॉइंट व्हिच इज नोन एज पल्प. नाउ व्हाट इज पल्प? इनसाइड द डेंटाइन. डेंटाइन के अंदर होता है पल्प जो है. इट इज इनसाइड द डेंटाइन. इट इज अ वेरी स्मॉल सॉफ्ट पार्ट ऑफ द टूथ दैट कंटेन नर्व्स. जिसके अंदर हमारे नर्व्स आती हैं, ब्लड वेसल्स आते हैं. इट नॉरिश द टूथ एंड द नर्व्स आर कनेक्टेड टू द गम्स थ्रू द होल इन द रूट. और नर्व्स जो है इसके साथ क्या है? कनेक्टेड टू द गम्स. ये गम से कनेक्टेड होती है एंड थ्रू द होल्स इन द जो रूट्स होती है उसके अंदर एक होल्स होते हैं जिनसे कनेक्ट होती है. सो इज इट क्लियर टू यू कि व्हाट इज द स्ट्रक्चर ऑफ टूथ? स्ट्रक्चर ऑफ टूथ आर ऑफ टू टाइप, एक्सटीरियर एंड इंटीरियर स्ट्रक्चर. एक्सटीरियर में दीज आर ऑफ थ्री टाइप, क्राउन, नेक, रूट. एंड इंटीरियर स्ट्रक्चर आर ऑल्सो थ्री टाइप, एनेमल, डेंटाइन एंड पल्प. इज इट क्लियर? Now move on to the third topic, which is known as set types of tooth. Go. Now we will take the topic types of teeth. First of all, you should know that कि हमारे जो teeth होते हैं, मैंने आपको इन पहले ही बता दिया था कि हमारे 16 teeth upper jaw में होते हैं और 16 हमारे lower jaw में होते हैं. अब जो ये teeth हैं, उनके function, based on their functions, there are four different type of teeth in a permanent set. मतलब ये जो मैंने आपको बता रही हूँ टाइप ऑफ टीथ, ये परमानेंट सेट ऑफ टीथ हैं जिनके बारे में हम अब क्लियरली पढ़ेंगे कि परमानेंट जो टीथ है, क्योंकि टेम्पररी सिर्फ 20 टीथ होते हैं जो हमारे एट 5 ईयर एज पे हमारे
फॉल करना शुरू कर देते हैं, बट आफ्टर दैट जो हमारे टीथ आते हैं दे आर नोन एज परमानेंट टीथ। परमानेंट टीथ में अब आपको मैं बताती हूँ कि परमानेंट जो टीथ हैं वो हमारे फोर टाइप्स के होते हैं। फर्स्ट वन इज एनसीजर, कैनाइन, प्रीमोलर एंड मोलर। नाउ फर्स्ट ऑफ ऑल एनसीजर, एनसीजर जो टीथ होते हैं ये हमारे यूज होते हैं फॉर कटिंग एंड चॉपिंग द फूड, और ये जो है फोर अपर जॉ में और फोर लोअर जॉ में होते हैं। और फर्स्ट ऑफ ऑल एक क्वेश्चन ये अराइज होता है कि ये एनसीजर टीथ हमारे माउथ में होते कहाँ हैं? दे आर इन द फ्रंट, ये हमारे फ्रंट टू टीथ हमारे फ्रंट में, टू फ्रंट टीथ एंड द टीथ ऑन द आइदर साइड ऑफ देम, और उनके बगल में जो टीथ होते हैं दे आर नोन एज एनसीजर टीथ। नाउ कम टू द सेकेंड टाइप ऑफ टीथ विच इज नोन एज केनाइन। केनाइन इज ऑल्सो टू अपर जॉ टू लोअर जॉ, और ये क्या है, केनाइन जो है एनसीजर के बगल में होते हैं। दे आर यूज फॉर टियरिंग, ये फूड को टियर करने के लिए काम आते हैं। देन द थर्ड पॉइंट ऑफ टीथ, थर्ड टाइप ऑफ टीथ इज प्रीमोलर। प्रीमोलर जो होते हैं दे आर फोर अपर जॉ फोर लोअर जॉ, ये केनाइन के नेक्स्ट होते हैं। दे आर ब्रॉड, ये थोड़े से ब्रॉड होते हैं और बिगर होते हैं विद रिजिड्स, काफी चौड़े में आते हैं जो ये टीथ होते हैं काफी ब्रॉड साइज में होते हैं। एंड दे आर यूज फॉर कटिंग एंड ग्राइंडिंग, ये फूड को ग्राइंडिंग और कटिंग करने में यूज किए जाते हैं। दीज आर द फंक्शन ऑफ प्रीमोलर। नाउ कम टू द लास्ट टाइप ऑफ टीथ इज नोन एज मोलर। मोलर टीथ आर सिक्स अपर जॉ सिक्स लोअर जॉ, दे आर ब्रॉड, ये काफी ब्रॉड होते हैं, स्ट्रॉन्ग होते हैं और ये मोर स्ट्रॉन्ग देन प्रीमोलर। अब ये जो टीथ होते हैं दे आर ऑल्सो यूज फॉर ग्राइंडिंग बट क्रशिंग द फूड हमारे। तो दीज आर द फंक्शन ऑफ द डिफरेंट टाइप ऑफ टीथ एंड दीज आर द नंबर ऑफ द टीथ प्रेजेंट इन अपर जॉ एंड द लोअर जॉ ऑफ अ ह्यूमन माउथ। नाउ दीज आर आई थिंक दिस टाइप ऑफ टीथ, दिस टॉपिक इज वेरी क्लियर टू ऑल ऑफ यू कि एनसीजर केनाइन प्रीमोलर मोलर्स होते क्या है और वो कितने कितने अपर जॉ और लोअर जॉ में कितने टीथ्स होते हैं एंड व्हाट आर देयर फंक्शंस। यू शुड बी वेरी क्लियर, आई थिंक इट इज वेरी क्लियर टू ऑल ऑफ यू। नाउ कम टू द लास्ट टॉपिक विच इज नोन एज केयर ऑफ टीथ। हम दांत की कैसे केयर कर सकते हैं, हाउ कैन वी केयर आवर टीथ। देखो हमारे जो मैंने आपको बताया था कि अब हमारे जो परमानेंट टीथ होते हैं विल रिमेन फॉर लाइफ, वो हमारी पूरी लाइफ टाइम के लिए रहते हैं। अगर एक बार भी एक टीथ फॉल हो जाता है इट विल नेवर ग्रो। सो इफ यू लूज और डैमेज अ परमानेंट टीथ दे कांट बी रिप्लेस्ड नेचुरली, वो नेचुरली नहीं आएगा। सो हमें उनको केयर करना पड़ता है। परमानेंट टीथ को केयर करने के लिए वी शुड ईट सम बिट ऑफ फूड गेट स्टक, हमें ऐसे फूड्स खाने चाहिए जो हमारे टीथ पे स्टक ना हो, चिपके ना। इफ वी डू नॉट क्लीन देम आफ्टर, और अगर हम टीथ को हम खाना खाने के बाद अगर इफ वी आर नॉट साफ, इफ वी नॉट ब्रश प्रॉपरली then these harmful bacteria grow in them giving birth to germs. मतलब अगर हम कोई खाना खाते हैं, if we eat a food, after eating a food, अगर हम properly brush नहीं करेंगे तो जो bacteria, जो food है वो हमारे क्या होगा, it will be stuck on the teeth. And अगर वो हम brush properly नहीं करेंगे तो that bacteria will grow और वो हमारे bacteria जो है हमारे teeth में grow करना start करेगा और वो germs को birth कर देगा, मतलब वहाँ पे एक germ form हो जाएगा and this germ, और जो ये जर्म होता है ये हमारे एनिमल में अटैक करेगा एंड दे फॉर्म अ स्टिकी कोट ऑफ येलो लेयर कॉल्ड प्लाक, और ये इससे हमारा क्या होगा, जो टीथ है वो डीके शुरू हो जाएगा अंडर दिस कोट एंड ब्लैक कलर कैविटी, यानी जो ये कैविटीज दिखाई गई है आपकी बुक में, ये दिस कैविटी विच इज सीन इन योर बुक शोन इन योर बुक दिस कैविटी स्टार्ट अगर हम इफ यू नॉट ब्रश प्रॉपरली, ये ब्लैक कलर जो है कलर कैविटी और होल्स आर फॉर्म ऑन द सरफेस ऑफ टीथ, हमारे दांत में एक होल सा फॉर्म हो जाएगा जिससे वी कॉज अ पेन विच कॉज अ पेन एंड टूथ डिके रिजल्ट, और टूथ अगर एक बार हमारा खराब हो जाता है तो इट विल कॉज अ बैड ब्रेथ, मतलब हमारे मुंह से बहुत गंदी स्मेल आएगी, गम्स में ब्लीडिंग होगी और दांतों में दर्द होगा। टू स्टॉप, अगर हम चाहते हैं कि ये चीजें हमारे को ना प्रॉब्लम करें तो वी शुड हैव टू टेक केयर ऑफ देम बाय by following some tip. एक brush your teeth twice a day. आपको अपने अपने teeth को twice a daily brush करना चाहिए, एक सुबह और एक after eating your once before going to the bed. जब आप सोने जाते हैं यानी कि after eating your dinner, you have to
ब्रश योर टीथ. मेक श्योर दैट द मूवमेंट ऑफ ब्रश, जब आप ब्रश कर रहे हो तो आपका जो ब्रश का मूवमेंट है इट शुड बी प्रॉपरली बोथ अपवर्ड एंड डाउनवर्ड डायरेक्शन. यूज डेंटल फ्लॉस टू क्लीन द फूड पार्टिकल, और डेंटल फ्लॉस का यूज करना चाहिए फॉर दैट की फूड पार्टिकल आपका टीथ में स्टक ना करे. देन द फोर्थ पॉइंट इज क्लीन योर टंग, अपने टंग्स को रेगुलरली क्लीन करें. वॉश एंड रिनिस रिनाइज योर वॉर्म आउट आफ्टर ईटिंग एनीथिंग, कभी भी कोई भी चीज खाने के बाद आपको प्रॉपरली वॉश करना चाहिए अपने माउथ को. दैट मीन्स खुला करना, अवॉइड ईटिंग, और हो सके तो ज्यादा सॉफ्ट ड्रिंक पीना और मीठा खाना अवॉइड करना चाहिए. और अगर आप अपना चाहते हो कि हमारे टीथ बहुत स्ट्रांग रहे तो यू शुड ईट रॉ फूड्स, फ्रूट्स एंड वेजिटेबल, क्योंकि ये हमारे टीथ को स्ट्रांग बनाते हैं एंड दे आर रिच इन विटामिन सी. सो बाय दिस टाइप ऑफ फूड्स, बाय दिस टाइप ऑफ डायरेक्शन, इफ यू यूज योर प्रॉपरली योर टूथ विल बी हेल्दी एंड डिसइंफेक्टेड. सो आई थिंक दिस पॉइंट्स आर वेरी क्लियर टू ऑल ऑफ यू. नाउ जस्ट गो थ्रू दिस चैप्टर एंड रीड आउट. इफ यू हैव एनी प्रॉब्लम देन प्लीज आंसर इट, देन प्लीज मार्क इट. And I will definitely clear your problem. Thank you and have a